अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रहमान ऑटो। ये हमने रिपेयर किया है गाड़ी का, करोला का 1Z का। तो हम इसकी टाइमिंग को समझते हैं और ऑयल पंप के बारे में बात करते हैं। ये है कैमे, इसके ये इनटेक वाली कैम है और ये आउटटेक, यानी कि इधर से एयर इंजन के अंदर दाखिल होती है और इधर से एयर बाहर निकल जाती है। तो ये हमने इसको फिक्स कर लिया, ये देख सकते हैं, ये निशान है और दूसरा ये देखो, ये से इसके ये टक लगा हुआ है। बहुत सी गाड़ियों में